यदि आपको हिचकी बिना किसी कारण के काफ़ी लंबे समय से कई घंटों से आ रही है तो आपके लिए मेडिसिन है कोकुलस इंडिकस। यदि आपको हिचकियों की वजह से हेडेक मतलब सर दर्द हो रहा हो और आप तो आपके लिए मेडिसिन है चाइना ऑफिसिनलिस। यदि आपको हिचकी के साथ पेट में बदहजमी, उल्टियाँ आना और डायरिया भी हो तो आपके लिए मेडिसिन है नक्समोमिका। यदि आपको हिचकी काफ़ी लंबे समय से आ रही है जिसका इलाज करते करते आप थक गए हों, लेकिन हिचकी ठीक होने का नाम नहीं ले रही है और हिचकी के कारण आपके पेट में या सीने में दर्द होने लगा है, तो इस प्रकार की जिद्दी हिचकी के लिए मेडिसिन है वेगाट्रम विरिडी। यह जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो नीचे लाल रंग के सब्सक्रिप्शन बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू।